अगर आपसे कहा जाए कि दुनिया में एक ऐसी जगह है जहां सूरज की रोशनी भी जमीन तक पहुंचने के लिए संघर्ष करती है और जहां अकेले जाना मतलब खतरे को खुद बुलावा देना है, तो क्या आप वहां जाना चाहेंगे? ये है कांगो रेन फॉरेस्ट, सेंट्रल अफ्रीका में फैला दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा रेन फॉरेस्ट। ये जंगल सिर्फ बड़ा ही नहीं बल्कि रहस्यमयी और बेहद खतरनाक भी है। अफ्रीका के 7 देशों में फैले इस विशाल जंगल में 10,000 से भी ज्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं। इनमें से लगभग 30 जानवर ऐसे हैं जो दुनिया के सबसे खतरनाक जीवों की लिस्ट में गिने जाते हैं। लगातार बारिश, दलदली जमीन, जहरीले जीव जंतु और इतने घने पेड़ कि कई जगहों पर सूरज की किरणें भी जमीन को छू नहीं पाती। लेकिन डर के बीच एक अनोखी बात भी छिपी है। इसी जंगल में 5 नेशनल पार्क मौजूद हैं, जिन्हें संयुक्त राष्ट्र ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया है। ये जगह सिर्फ खतरनाक ही नहीं बल्कि प्राकृतिक खजाने से भरी हुई है। अब सवाल आपसे, क्या हर कॉन्टिनेंट पर ऐसे विशाल और जंगली रेन फॉरेस्ट होने चाहिए या फिर ये सिर्फ रोमांच और रिसर्च तक ही सीमित रहने चाहिए? कमेंट में यस या नो जरूर लिखें।